तेरा बाप आया। नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक की बड़ी खबर। आपको बता दें, जम्मू कश्मीर में एलओसी से सटे उरी में आत्मघाती हमला हुआ है। आतंकियों ने आर्मी ब्रिगेड हेडक्वार्टर को निशाना बनाया है। आर्मी हेडक्वार्टर से लगातार गोलीबारी और धमाके की आवाजें आ रही हैं। तो हाय गाइस और जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग का स्वागत है एकदम नई गेम प्ले की वीडियो में। और ये गेम प्ले है शॉटगन का। तो चलिए मज़ा लेते हैं यार। वैसे भी टेररिस्ट अटैक हो गया है और बदला बदला लेके आते हैं। तो लेट्स बिगिन। हाँ तो भैया, हम पृथ्वी पर लैंड कर चुके हैं और इसके बाद हमारा पहला एम रहेगा कुल्हड़ को दौड़ा दौड़ा के मारना है। मतलब कि ऐसा मारना, ऐसा चपाट मारना है कि दोबारा हमारे लबी में वो सब आने की ज़रूरतें ना करें। काहे कि आप सबन को मालूम है कि हम प्रोएस्ट हैं। कुल्हड़ को मारेंगे, हम प्रो नहीं है भैया, नहीं ना, बिल्कुल ना, हम प्रो नहीं, हम प्रोएस्ट हैं। हम पीरो हैं, पीरो, बहुत बड़े वाले पीरो हैं। अरे एक मिनट, हम आपको एक चीज़ और बता दें यार। ये पबजी जो है ना, नहीं पबजी, ये हमारा घर हो चुका है। यहाँ पे हमको कोई मार ही नहीं सकता। क्या आपको कोई मोहल्ले में आपके घर में घुस के कोई मारा है? नहीं ना, तो हम लोग को कोई नहीं मार सकता। पबजी हमारा घर हो चुका है। दूसरा घर हो चुका है, तीसरा घर हो चुका है। क्या कि पहला तो घर अपना होता है, दूसरा स्कूल घर बन जाता है और तीसरा पोचिंकी नहीं, मतलब पबजी हमारा घर बन चुका है। कोई माइकलाल मेरे घर में घुस के हमको मार दे, ऐसा तो होने नहीं देंगे हम। और ऐसा हो भी नहीं सकता यार। चाहे कि तुम्हारा भाई पीरो है, पीरो दौड़ा दौड़ा के तुम्हारे को देखो चालू हो गए हम। पीरो भैया पीरो। अरे भैया, गोला बारूद फूटने लगा, आतंकवादी हमला कर दिया। चलो दौड़ा दौड़ा के डंडा निकाल ले, दौड़ा दौड़ा के ऐसा मारेंगे ना, दोबारा यहाँ नहीं, कोशिश भी नहीं करेंगे लोग। अब हम जा रहे हैं लड़ने, खाए कि हमें पीरो कुल्हड़ को मारेंगे सबको एक साथ। है भाई यार, मेरी फट रही है, बंदे सामने, ये बचा ले, राम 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 राम, बचा ले यार, कोई नहीं है ना यार, बच्चा थोड़ी देर, मेरी फट रही है, भाग जाए भाई, क्यों लड़ने जा रहा है यार? तू मेरा ही बंदा, मेरी बात नहीं मान रहा है, वापस दौड़ जाए यार। क्या करता है? तुझसे भी कमाल करते हो सर जी यार, क्यों लड़ना है यार? हम लोग गांधी जी के समाज से यार, लड़ाई झगड़ा हम लोग पे शोभा नहीं करते हैं। मत लड़ो यार, मत लड़ो। मैनहट्टन के डाउनटाउन में और इस जगह से लोगों को दूर रहने की सलाह दी गई है। लोग घायल हुए हैं। ये धमाका से कुछ ही देर पहले न्यूयॉर्क के मैनहट्टन इलाके में हुआ है। तो यार मैंने पहले ही कहा था यार, लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा है। अपन लोग गांधी जी के भक्त हैं, कुछ नहीं होगा। देखो फिर यार, फिर चालू हो गया ये मेरी बात। ओ भाई, तो भैया यार का है, बार बार एक चीज़ें हम लोग से बुलवाते हैं यार। हम पहले ही आप लोग को बता चुके हैं, हम प्रोएस्ट हैं, मतलब हम बहुत बड़े वाले पीरो हैं, पीरो। हमसे कोई जीत ही नहीं सकता, हम पीरो हैं, बहुत बड़े वाले पीरो हैं। तो चलिए थोड़ा बैंडेज लगा के आगे बढ़ते हैं। अरे पीरो है यार, कोई मार ही नहीं सकता हमको। यो देख, अरे ओए, तो फिर से आपके बेल और भैया जीत गए हैं। हाँ यार देखो, हम पीरो हैं यार, पीरो, कोई मार ही नहीं सकता हमको, बहुत बड़े वाले पीरो हैं। तो चलिए और बंदों को पाल पकड़ के लौटा के मारा जाए, डंडा निकाल जाए। और बंदे कितने बचे हैं बे? 3 बंदे बचे हैं। चलो सबन को मारे यार, दौड़ा के मारे। चलो, कैसे ये लोग मेरे धरती पे आए हैं, हमारे ज़मीन पर कैसे लोग कदम पड़ा, टेररिस्ट बनते हैं ये लोग। चलो सबन को मारे यार।
हाँ, तो आज तक से हम वापस आ गए हैं और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ये इनकी गर्लफ्रेंड का कॉल आ गया था और ये अपने गर्लफ्रेंड से मिलने गए थे। ये वापस आए, बहुत गलत वक्त पे वापस आए। सॉरी, आपको फिर वापस जाना पड़ेगा। जाइए, आप अपने गर्लफ्रेंड से बात कर लीजिए, नहीं तो आपका ब्रेकअप हो सकता है। हमने यहाँ पे आपकी भलाई की बात सोची है। जाइए, मुलाकात करके आइए। और चलिए, हम लोग आपको अब चिकन डिनर का स्वाद चखाते हैं। तो चलिए, आपको चिकन डिनर दिखाते हैं। बहुत ईजी तरीके से चिकन डिनर होगा। तो चलिए चलते हैं। ये क्या हुआ? कोई बात नहीं, ये गलत चीज़ हुआ। ये ग्लिच की वजह से दिखा रहा है। मुझे चिकन डिनर मिल चुका है। ये पबजी का बहुत भयंकर ग्लिच हो। हंस मत रे। भाई ये चुप कर यार, बेइज्जती हो रही है। भाई रख बस, मेरे को वीडियो बनानी नहीं है। पबजी मेरे लायक है ही नहीं। तो आजकल के लिए बहुत है। तो गाइज़, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। और अगली वीडियो भी जल्दी आएगी। तो बाय बाय। और हाँ, इसी प्रकार के कुछ और वीडियोस हमारे चैनल पे हैं, तो प्लीज़ जाके चैनल चेकआउट करिए। और बाय बाय एंड जय हिंद।